हेलो दोस्तों, मैं रामनिका गांधी, मैं एक होम्योपैथिक विशेषज्ञ हूँ। अगर बात करें कि उम्र हो जाने के बाद इंसान को कौन सी तकलीफ बहुत ज़्यादा परेशान करती है, तो एक बात सबसे ज़्यादा कॉमन है और यह आप बात करेंगे कि घुटनों में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है। घुटनों में चलने फिरने में दिक्कत महसूस हो रही है, घुटने कट कट की आवाज़ करती है, बहुत ज़्यादा स्टेफनेस होती है। आप देखे होंगे कि बुजुर्ग लोग बहुत धीरे धीरे चलते हैं, उनके चाल में कमी आ जाती है, उनके चलने में तकलीफ महसूस होती है, वो चलना पसंद नहीं करते, वो बोलते हैं कि मैं ज़्यादा चल नहीं पाऊँगा। यह सब कारण होता है। कारण क्या होता है कि जो घुटने होती है वो घुटने दो हड्डियों के मिलने से ही नहीं बनता, उसके बीच एक कार्टिलेज होता है और सिनेवियर फ्लूइड होता है। अगर किसी कारण से सिनेवियर फ्लूइड कम हो जाए या सिनेवियर फ्लूइड में इन्फेक्शन हो जाए या कार्टिलेज घिस जाए, वो सूख जाए, उसमें किसी तरह का इन्फेक्शन हो जाए तो व्यक्ति को तकलीफें होती है। और यह सब तकलीफें एक एज हो जाने के बाद बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा देखी जाती है। वैसे अमूमन अभी के समय में तो यह 20 साल 15 साल और मेरे पास तो एक 6 साल का बच्चा जिन्हें यह तकलीफ हो रही है तो होने लगता है। अभी कारण क्या है? तो जो हमारा डाइट है वो डाइट सही नहीं होता। जो डाइट प्रॉपर लेनी चाहिए, जो पौष्टिक है, जो फायदेमंद है, वह डाइट नहीं लेते। अभी हम बच्चे को भी कुरकुरे चिप्स का सेवन कराते रहते हैं। बच्चे को भी हमेशा बहुत ज़्यादा शुगर कैंडी, टॉफ़ी वगैरह देते रहते हैं। बहुत ज़्यादा शुगर का कंज्यूम करना, बहुत ज़्यादा स्ट्रीट फूड, फास्ट फूड, फ्राई फूड का इस्तेमाल करना, यह समस्या बहुत ज़्यादा अभी के समय में बढ़ गया है। इसलिए यह तकलीफ बच्चों को भी होने लगा है। अब रही बात कि उम्र होने के बाद यह समस्या कॉमन क्यों होता है, तो उम्र होने के बाद कॉमन समस्या इसलिए होता है क्योंकि जो हम भोजन लेते हैं उस भोजन में, उस डाइट में जो पौष्टिक भोजन होता है वह नहीं हो पाता। जैसे ओमेगा 3 युक्त भोजन हम नहीं ले पाते, जिसकी वजह से यह कार्टिलेज डैमेज होने लगती है, सिनेवियर फ्लूइड नहीं बनने लगते हैं। तो ये सिनेवियर फ्लूइड प्रॉपर बन पाए, कार्टिलेज सही रहे, तो यह अब हो नहीं पाता। या तो महंगाई कहें, हम लोग जो पौष्टिक भोजन है, जैसे आप अखरोट की बात कर ले, जो बहुत महंगे मिलते हैं, वह नहीं ले पाते। लेकिन इसके अलावे बहुत सारी ऐसी चीज होती है, जैसे पंपकिन सीड हो गया, अलसी के बीज हो गए, वो थोड़े चीप होते हैं। इसके अलावे मूंगफली, जो कि बहुत कॉमन और बहुत ज़्यादा इजीली मिल जाता है और यह हर बजट के में आ जा सकता है, तो मूंगफली का भी सेवन कर सकते हैं ऐसी स्थिति में। लेकिन यह सिर्फ सिनेवियर फ्लूइड कम होने की वजह से ही नहीं होता। इसके अलावे एक और चीज़ है, जैसे कि आजकल के जो हम लोग जो खाना पीना खाते हैं उससे असंतुलित हमारा शरीर हो जाता है। उसमें क्या है कि बहुत तरह की मेडिसिन लेते हैं, जैसे हाई ब्लड प्रेशर की लगातार कंटिन्यूअस हम मेडिसिन खाते रहते हैं, या डायबिटीज की कंटिन्यूअस मेडिसिन खाते हैं। बहुत तरह की ऐसी दवाइयाँ चलती रहती है अक्सर, और उसकी वजह से हमारे कार्टिलेज पे इसका असर पड़ता है, हमारे सिनेवियर फ्लूइड पर असर पड़ता है और हमारी हड्डियों पे इसका असर पड़ता है, जिसकी वजह से हड्डियों की डेंसिटी कमजोर होने लगती है, साथ में कार्टिलेज घिसने लगते हैं, सिनेवियर फ्लूइड सूखने लगते हैं। तो इस तरह की स्थिति बनती रहती है। तो अब क्या करें कि अगर इस तरह की स्थिति बन जाए तो हम सबसे पहले कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन है जो सिम्टम बाय सिम्टम पेशेंट को देखने के बाद, पेशेंट से पूछने के बाद समझ में आ सकता है कि उक्त पेशेंट को कौन सी दवाई उनकी समस्या को ठीक कर सकती है। अब बात कर लेते हैं कि इसमें एक, जब घुटनों में दर्द होता है, अमूमन एक बहुत साधारण, बहुत कॉमन एक दवा है, वह है ब्रोनिया।
इसके सिम्टम क्या होते हैं? इसके सिम्टम होते हैं कि जब भी आप चलने लगे, मूवमेंट करने लगे, तो आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ होने लगती है, स्टेफनेस होती है, साथ में दर्द बहुत ज़्यादा महसूस होता है, काटने फाड़ने जैसा दर्द होता है। किसी भी प्रकार के मूवमेंट में आपको अगर तकलीफ बढ़ जाए तो ब्रोनिया बहुत अच्छी दवा है। साथ में आप अगर आपके सिनेवियल फ्लूइड कम हो जाए और उसकी वजह से आपके उठते बैठते समय कटकट की आवाज़ आती है आपके हड्डियों से, आपके जॉइंट से, या आपको सुबह सुबह जब सो के उठते हैं उस समय बहुत ज़्यादा स्टिफनेस हो, तो ऐसी स्थिति में आप टेस्ट कराएंगे तो आपको पता चलेगा कि आपके घुटनों के बीच जो सिनेवियल फ्लूइड है वह अमूमन सूख रहा है, कम हो रहा है। तो ऐसी स्थिति में निक पैंथस एक मेडिसिन होती है जो हरसिंगार से बनाई होती है, उसका मदर टीचर का उपयोग कर सकते हैं। और साथ में बॉस्वेलिया जो कि लोहवान से बनी हुई मेडिसिन होती है, वह भी मदर टीचर में उपयोग कर सकते हैं। करिक्यूमिन लौंगा यानी कि हल्दी से बनी हुई मदर टीचर है, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हल्दी की बात कर ले तो हल्दी हमारे सिनेवियल फ्लूइड को बहुत अच्छा हेल्दी रखता है, लेकिन अभी के समय में जो हम हल्दी का उपयोग करते हैं ज़्यादातर घरों में कूटा पीसा हुआ जो पैकेट में बंद आती है हल्दी, बाजार में मिलती है, उसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन साबुत हल्दी का इस्तेमाल अब हम लोग करना छोड़ चुके हैं, तो इस वजह से भी दिक्कत होती है। और अगर हल्दी का इस्तेमाल करके आप अपने आप को हेल्दी रखना चाहते हैं तो आप साबुत हल्दी का इस्तेमाल करना शुरू कर दें और इससे बहुत ज़्यादा आपको लाभ मिलेगा कि सिनेवियल फ्लूइड संतुलित होगी, सही होगी, रीजनरेट होगी। और अगर सिनेवियल फ्लूइड में इन्फेक्शन आ गया है, पस बन गया है या पानी भर गई, वैसी स्थिति में भी करक्यूम लौंगा यानी कि हल्दी जो होता है उसको रिपेयर करता है, उसको सही करता है, क्योंकि आप जानते हैं कि हल्दी एंटीसेप्टिक है, बहुत अच्छा काम करता है, इसलिए वह उपयोग में ला सकते हैं। इसके अलावा कभी कभी ऑस्टियोपोरोसिस यानी कि हड्डियों की डेंसिटी कम होना, उसकी वजह से यह तकलीफें होती है, तो कैलकेरिया फ्लोर आप ले सकते हैं, 6x में ले 4 गोली सुबह दोपहर शाम, तो यह भी फायदा करेगा। एक एसवीएल कंपनी की होमोकेल टैबलेट आती है, वो बहुत ज़्यादा कारगर होती है। अगर घुटनों की तकलीफ से आप जूझ रहे हैं तो होमोकेल टैबलेट का इस्तेमाल आप 2-2 टैबलेट सुबह दोपहर शाम करते रहें, बेहतर अच्छा फायदा करेगा। और ये कम से कम लगातार 3 से 4 महीने इस टैबलेट का उपयोग इसी क्रम में करते रहना चाहिए। साथ में आप वीकली सेम्फाइटम 1M का इस्तेमाल भी करें और यह वीकली करें, जैसे कि संडे के संडे इसका इस्तेमाल करने लगे, तो इससे क्या होगा कि आपकी हड्डियों की डेंसिटी मजबूत होगी, बढ़ेगी और इस तरह के तकलीफ से आप बचे रह सकते हैं, ऑस्टियोपोरोसिस से आप बचे रह सकते हैं। और ऑस्टियोपोरोसिस या ऑस्टियोमलेशिया बहुत तरह की हड्डियों की तकलीफें होती है जो आपके दर्द के लिए बहुत ज़्यादा कारण बनती है, तो इसका इस्तेमाल करें, बहुत अच्छा फायदा करता है। होमोकेल टैबलेट में साइलेशिया होता है, कैलकेरिया फ्लोर होता है, कैलकेरिया कार्ब होता है, तो इस तरह की जो मेडिसिन होती है वो इसमें मिक्स होती है और बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है आपके लिए। तरह से साइलेशिया भी सिनेवियल फ्लूइड में अगर पस आ जाए, पानी गर्म हो जाए तो आपके घुटने सूज जाएंगे और बहुत ज़्यादा तकलीफ होगी, तो साइलेशिया उसको दूर करती है। इसलिए होमोकेल अगर खाते हैं तो अलग से इन सब दवाइयों को लेने की जरूरत नहीं होगी। होमोकेल ले 2-2 गोली सुबह दोपहर शाम, और साथ में साप्ताहिक यानी कि वीकली आप सिम्फाइटम ले। सिम्फाइटम हड्डियों की डेंसिटी को मजबूत करती है और हड्डियों को चुस्त दुरुस्त करती है। एक उम्र हो जाने के बाद ऑस्टियोपोरोसिस आम हो जाता है, बहुत लोगों को ऑस्टियोपोरोसिस होता है, कुछ लोगों को ऑस्टियोमलेशिया होता है। ऑस्टियोमलेशिया यानी कि हड्डियों का लचीला हो जाना, मतलब जैसे मन वैसे, जहाँ कमजोर हड्डियां हैं वहाँ झुक जाना, टेढ़ा हो जाना, मुड़ जाना,
तो इससे बचाती है। अगर इस तरह से आप दवाइयाँ लेंगे तो इस तरह के हड्डियों की तकलीफें नहीं होगी और पूरी उम्र, पूरी जिंदगी आप स्ट्रॉन्ग मैन बन के रख सकते हैं। इसके अलावा अगर कार्टिलेज मतलब जॉइंट में कार्टिलेज भी होता है, एक फोम के जैसा एक स्पेस होता है, वो फोम जो कि दो हड्डियों में आपस में घर्षण करने से बचाता है, उसे कार्टिलेज कहते हैं। अगर कार्टिलेज में किसी तरह का इन्फेक्शन हो जाए, कार्टिलेज घिस रहे हो, कार्टिलेज सूख रहा हो, तो उस स्थिति में रूटा का इस्तेमाल करना चाहिए। कार्टिलेज में किसी तरह का चोट की वजह, इंजरी की वजह से आपको तकलीफें महसूस होने लगी तो रूटा इसकी बेहतरीन दवा है। रूटा का इस्तेमाल करें 30 पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम, और इसे बहुत ज़्यादा लंबा समय तक नहीं लेना चाहिए। इसे 1 सप्ताह तक ले इसी क्रम में और इसे छोड़ दे। आप देखेंगे, आप पेशेंस रखें, धीरे धीरे आपकी यह समस्या ठीक हो जाएगी और कार्टिलेज का रीजनरेशन हो जाएगा। आप ओमेगा 3 की सप्लीमेंट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं अक्सर यही कहूँगी कि ओमेगा 3 की सप्लीमेंट से बेहतर है कि आप अपने डाइट में ही ओमेगा 3 युक्त फूड का इस्तेमाल करें, वो सबसे ज़्यादा बेहतर है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया मीडिया जो आपके हर जॉइंट में अलग अलग दिन अलग अलग दर्द में मूवमेंट हो, यानी कभी घुटने सूज जाए, घुटनों में दर्द हो, कभी एल्बो में हो, कभी कुछ में हो, कभी रिस्ट में हो, तो इस तरह के जो दर्द है वो होता रहे यहाँ वहाँ, तो वैसे तकलीफ के लिए ऑस्ट्रेलिया मीडिया बहुत अच्छी दवा होती है। साथ में बॉसवेलिया जो सेनेवियल फ्यूल कम हो जाए, खत्म हो जाए, उसके लिए भी अच्छी है। सेनेवियल फ्यूल में किसी तरह का इन्फेक्शन हो, सूजन आ जाए घुटनों में, उसके लिए भी बहुत फायदेमंद है। बॉसवेलिया के साथ अक्सर करिकोमा लौंगा का इस्तेमाल करें, बहुत अच्छा असर करेगा और बहुत तेजी से असर करेगा। तो इस तरह की बहुत सारी दवाइयाँ हैं। अगर आपको आर्थराइटिस है, ऑस्टोप्रोसिस हो रही है, तो आप एक ऑस्टोनशोड आता है, तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 पोटेंसी में आप बिकली इस्तेमाल कर सकते हैं, जो घुटनों नी पेन में बहुत ज़्यादा कारगर होती है और आपको बहुत ज़्यादा इसका फायदा दिखेगा। यह ऑस्टोआर्थराइटिस नसोड के नाम से आता है। तो ऑस्टोआर्थराइटिस के लिए यानी कि घुटनों के सूजन, आपके हर जगह हड्डियों में अगर जोड़ों में दर्द है, सूजन है, तो ऐसी स्थिति में ऑस्टोआर्थराइटिस नसोड का सेवन 1 पोटेंसी में बिकली आप कर सकते हैं। यह जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। लेकिन मैं यह जरूर कहूँगी कि अगर आपको घुटनों के दर्द से आप परेशान हैं तो सिम्टम मैच करें। आपकी कौन सी दवा कॉन्स्टिट्यूशनल है, उसके आधार पे ये समस्या का सॉल्यूशन होता है। तो आप किसी अच्छे होम्योपैथ डॉक्टर से मिले और मिलकर अपनी समस्याओं का पूरा डिटेल में जानकारी दें। हो सकता है कि आपके लिए कोई अन्य दवाई बनी हो और वह आपको सूट करे। आप किसी भी वीडियो को देखकर, किसी की भी वीडियो को देखकर आप कोई दवाई चयन कर लेते हैं, ले लेते हैं और फिर नहीं फायदा दिखता तो आपको होम्योपैथी से विश्वास उठने लगता है। आपके अंदर भ्रांति होती है कि होम्योपैथी आपको सूट नहीं कर रहा। यह गलत है, क्योंकि होम्योपैथिक हर बीमारी को ठीक कर सकती है, हर बीमारी में फायदा देती है और हर किसी को फायदा देती है, बशर्ते होम्योपैथिक जो मेडिसिन आप ले रहे हैं अपनी समस्याओं के लिए, वह आपके लिए बनी है या नहीं बनी है, मतलब वह आपके सिम्टम से मैच करती है या नहीं मैच करती है। अगर मैच करती है 100% तो 100% आपको फायदा देती है। यह आपके डॉक्टर चयन करके देते हैं। इसलिए जरूर आप यह कोशिश करें कि आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। अगर आपको मुझसे संपर्क करना है
तो मैं ऑनलाइन भी आपको सेवा दूंगी और साथ में अगर आप चाहें तो मेरे क्लिनिक आ सकते हैं। मेरा पूरा एड्रेस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और अपने दोस्तों, अपने सगे संबंधियों, अपने रिश्तेदारों को शेयर करेंगे ताकि उनको इस तरह के हेल्थ से जुड़ी समस्या से जानकारी मिल सके और वह ठीक हो सके। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।